इसको सीखने के लिए न जाने कितनों की जिंदगी भर की कमाई उठ जाती है ब्रो, क्योंकि ये ट्रेडिंग है। यहाँ किस्मत नहीं, सिर्फ और सिर्फ मेहनत काम आती है। हाँ, आँख बंद, नाक बंद, खोटा खोटा बात बंद, बनना है तो बाप बन, छोटे थोड़ा श्राप बन, चार जन जब करेंगे तेरी बुराई तब। इसको सीखने के लिए न जाने कितनों की जिंदगी भर की कमाई उठ जाती है ब्रो, क्योंकि ये ट्रेडिंग है। यहाँ किस्मत नहीं, सिर्फ और सिर्फ मेहनत काम आती है। हाँ, आँख बंद, नाक बंद, खोटा खोटा बात बंद, बनना है तो बाप बन, छोटे थोड़ा श्राप बन, चार जन जब करेंगे तेरी बुराई तब। इसको सीखने के लिए न जाने कितनों की जिंदगी भर की कमाई उठ जाती है ब्रो, क्योंकि ये ट्रेडिंग